Yeah, I think the whole concept of having a console used as a partition and just as the dining room निकल के आया, I think I would give 100% credit to Shashank on that. Hello guys, my name is Shashank Jain and welcome back to my channel Woodofa. आज मैं आपके सामने एक नई family, एक नया घर, एक नए सोफे पे लेके आया हूँ from Woodofa. This family ग्रेट फ्रेंड एंड बहुत मजा आएगा, बहुत सारी बातें होंगी और घर में हमने क्या क्या किया वो सारी बातें आपको बताएंगे. इंटरेस्टेड ना लग नहीं रहे मुझे, लग रहा है पहले सब्सक्राइब कर दो चैनल, उसके बाद बताता हूँ. यस, सब्सक्राइब दिस, क्लिक द बेल नोटिफिकेशन आइकन देयर. उसके बारे में बात करेंगे घर की और बहुत सारे घर की इवेंट्स के बारे में. सो लेट मी इंट्रोड्यूस फर्स्ट विवेक एंड शशि. So guys, please tell about yourself, something about you and your family. Sure. Thank you. Hi everyone. My name is Vivek and... Hi everyone. My name is Arif Kumar. Hi, I'm Shashi Chandra. Okay. So Shashank has been a very good friend. We have known each other for a very, very long time. And almost a couple of years back when we decided to get a new home, we bought the home, and when it came to interiors, we knew who to go for. Even though we did a lot of market research in terms of like too many interior designers, because we wanted to be absolutely sure that who are we getting into. But then after doing a lot of research, we still came down to one option, which is Shashank. And rest, you can see the home. You know, as I say, rest is all history, of course. And we'll be more than happy to share anything that Shashank has a question for us, because we don't know what to talk. So Shashank has got some questions ready for us, so we'll see how it goes, right? So, so thank you Vivek for the great introduction. So guys, मैं पहले start करूँ से पहले बताता हूँ थोड़ी सी history. तो Vivek and I know each other for about 4-5 years now. And not only family, it's been a milestone in our journey. तो Woodofa आज जो भी आप सब देख रहे हो इसमें कहीं ना कहीं role Vivek का भी है. He's always been there with us, training the team, बोल दो मुझे कुछ सिखाने को बोल दो या कुछ और बोल दो, तो we always call him as coach. So he is the coach of the company. So उसका घर बना रहे थे तो और भी ज़्यादा वो था कि नहीं और अच्छा बनाना है, पहले से और बाकी लोगों से अच्छा बनाना है, so on so forth. So let me introduce Shashi. I know Shashi and she's a great woman. तो घर तो मैनेज करती हैं अच्छे से और ऑफिस भी बहुत अच्छे से मैनेज करती हैं. सो लेट मी आस्क हर टू इंट्रोड्यूस हरसेल्फ रिलेटेड टू ऑफिस एंड होम. मुझे पता है बहुत सारे लोग जो देख रहे हैं कुछ कुछ उसी बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं जहां आप घर भी मैनेज करते हो और ऑफिस भी मैनेज करते हो. सो टेल मी अबाउट योरसेल्फ, अबाउट योर ऑफिस, अबाउट यू एंड हाउ डू यू मैनेज. सो आई वर्क इन IT कंपनी कॉल्ड न्यूजन सॉफ्टवेयर एज ए DGM. सो अभी आज की टाइम में जो मेरा, बिकॉज we all are working from a home, and whenever you know we decided to go for a interiors, we knew that something we needed, some kind of a working station, workspace bhi chahiye tha hame. So wo bhi hai. At the same time, because hum sare work from home hai, to he is there, he is also like, everybody is working from home only, he is taking classes from home, he is working from home, I myself working from home, then there are parents also. So we needed, you know, a space for each and everybody, मेरे लिए, अपना, इसके लिए, उनके लिए, सबका सबका. सो जब हमारी डिस्कशंस होती थी तो इसके अराउंड भी हमने बहुत सारी डिस्कशंस की कि हमें एक ऐसा चाहिए कि विच इज़ वेरी ऑर्गेनाइज्ड घर, बहुत फैंसी ऐसा कुछ भी नहीं, एक ऑर्गेनाइज्ड घर चाहिए था. एंड आई थिंक शशांक की टीम ने, दे हैव डन जस्टिस, बिकॉज जैसा चाहिए था बिल्कुल वैसा ही आया है निकल के. एंड मे बी शायद उससे ज़्यादा बेटर निकल कर आया था, क्योंकि लास्ट मोमेंट पर हमने काफ़ी सारी चीज़ें भी ऐड करी कि ऐसा कर देना, ऐसा कर देना, ऐसा कर देना, एंड देन एवरीथिंग वॉज addressed. Lovely. Thank you so much, Shashi. I know कि काफ़ी मेहनत लगी बनते बनते बनाते बनाते बाद में भी, पर मुझे पता है बिकॉज जब एक वर्किंग कपल होता है ना, जो कि आई एम श्योर कि आप लोग भी अगर देख रहे हो तो उसमें से बहुत सारे लोग होते हैं, चैलेंजेस अलग होते हैं. बिकॉज अगर आप होम मेकर हो तो चैलेंजेस अलग हैं, क्योंकि आप वर्किंग कपल हो तो आपको हर चीज़ को ऑर्गेनाइज भी रखना है और आपको अपना ऑफिस भी मैनेज करना है. एंड इट्स रियली डिफिकल्ट बिकॉज पुलिंग एवरीथिंग टुगेदर, इट्स डेफिनेटली अ ग्रेट शो विच आई मीन सिर्फ लड़कियाँ ही कर सकती हैं, हमारे बस की तो नहीं है. आई एम वेरी श्योर. सो आई नो, आई मीन एवरी वुमन हैज़ अ ग्रेट रोल टू प्ले इन अ हाउस, बिकॉज इट्स वेरी डिफिकल्ट एक्चुअली. मैं सुबह से शाम, सुबह 8 बजे से कॉल शुरू होती है और आपको 10 बजे तक कॉल्स चलती हैं IT में, एंड देन मैनेजिंग द इंटायर हाउस विद 2 kids, I will say along. So that's a great journey. So okay,
सो वुडोफा को तो जानते थे पहले से, तो उसके बारे में तो बात नहीं करेंगे आज. सो जब आप क्योंकि हमने जब बात करी, कॉन्वर्जेशन करी, वी ऑलवेज स्टार्टेड कि ये हमें आप और लोगों से भी कंपेयर करो. तो जब आप और लोगों से कंपेयर कर रहे थे तो आप क्या देख रहे थे, वॉट एंड हाउ मेनी, लाइक हुम यू आर गोइंग टू, कौन सी कंपनीज के पास आप गए, किन लोगों से आप क्या बात कर रहे थे? एक्चुअली जो फर्स्ट हम गए थे इट वॉज वुडोफा, एंड देन वुडोफा आस्क्ड अस, सजेस्टेड अस कि नहीं आप और भी जगह से घूम कर आओ, बिकॉज वी वर वेरी क्लियर, बिकॉज वेक ने बोला था कि एक वेरी बहुत अच्छी कंपनी है, हमें वहाँ से ही कराना है. तो मैंने कहा चलो ठीक है, फिर वुडोफा ने ही हमें सजेस्ट किया था कि आप और जगह पर जाओ. देन वी स्टार्टेड एक्सप्लोरिंग. सो देन वी वेंट फॉर, वी वेंट टू होम लेन, लिफ्ट स्पेस, आई थिंक, सो देयर आर आई थिंक 3 or 4 लोकल अदर इंटीरियर डिजाइनर्स इन द लोकेलिटी, उनसे भी करा. ब्रांडेड में ऑफकोर्स वी वर द लिफ्ट स्पेस एंड होम लेन दैट वी लुक फॉर, एंड सबसे हमने कोटेशंस भी ली, सबसे हमने डिजाइंस भी डिस्कस किए, एंड लाइक इट वॉज वेरी क्लियर दैट जस्ट बिकॉज वी नो वुडोफा एंड वी हैव अ गुड रिलेशनशिप विद शशांक, वी नेवर वॉन्टेड टू बी बायस्ड विद आवर डिसीजंस, राइट? एंड वी जस्ट वॉन्टेड टू मेक श्योर कि वॉट शशांक एंड वुडोफा इज जो क्लेम है, यू नो आई थिंक वी वॉन्टेड टू वैलिडेट दैट एज वेल, एंड आई थिंक लुकिंग एट वॉट द रिजल्ट इज. थैंक यू सो मच. आप थोड़ा सा अरब से भी समझ लेते हैं. डूड प्लीज इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, आपने तो पूरा अच्छे से बताया नहीं. माय नेम इज आरिफ कुमार, आई स्टडी ग्रेड 4 पैसिफिक माइनर रशियन इंटरनेशनल स्कूल नोएडा इन सेक्टर 51. गुड. सो वैसे मैं बता दूँ ये बहुत ही हीरो बच्चा है, ये अभी शांति से बोल रहा है, इतनी शांति से बैठता नहीं है. एंड ही इज अ गेमर, ही इज अ यूट्यूबर, ही अंडरस्टैंड्स मोर देन ऑल ऑफ अस व्हाट इज देयर ऑन यूट्यूब. तो इज अ वेरी नाइस चैप. तो हमने जब इसका घर का, इसके रूम का डिज़ाइन किया तो इसके अपने थॉट्स थे. एंड आई स्टिल रिमेंबर जब हम डिज़ाइन कर रहे थे तो अरव वॉज देयर एंड ही वॉज टॉकिंग अबाउट अ पर्टिकुलर थीम. शायद एक एडल्ट भी उतना कॉन्फिडेंट नहीं होता है अपनी चीज़ों को लेके जितना कॉन्फिडेंट ये बच्चा है. एंड मतलब ये बहुत अच्छी तारीफ है. तो आरव, आपकी क्या थीम थी और आपने क्या सोचा था जब आप डिज़ाइन करने आए थे हमारे पास? आई थॉट दैट देयर वुड बी लाइक 2 फ्लोर्स इन वन रूम, लाइक वन लाइक इन द फर्स्ट फ्लोर आई वुड प्रॉब्ली प्ले एंड स्लीप, एंड ऑन द सेकंड फ्लोर आई वुड प्रॉब्ली प्ले माय गेम्स और relax. That was my theme of my room. And I also wanted a cool wallpaper, so I choose my Minecraft wallpaper since I like Minecraft. वेरी गुड. सो कूल. सो देखो, तो उसको पता था कि उसको बंक बेड चाहिए, उसको एक प्ले एरिया चाहिए, उसको एक अच्छा सा माइनक्राफ्ट की थीम चाहिए. तो मेरे को लगता है शायद इसके रूम में सबसे कम टाइम लगा हमको डिज़ाइन करने में, क्योंकि हमें पता ही था कि ये चाहिए. तो शशि, आपका और विवेक का दोनों का एक्सपीरियंस कैसे था संगीता के साथ? बिकॉज संगीता वॉज अ डिज़ाइनर एंड शी वॉज डूइंग ऑल द डे टू डे काइंड ऑफ एक्टिविटीज़ एंड द काइंड ऑफ डिज़ाइंस. सो हाउ वॉज शी in terms of design and yours, I mean the feel? Design sessions were really good. So designs mein she used to come up with certain ideas, then used to set, you know, select, acha ye dekha hai, ye dekha hai, then something if you are not liking, then she always comes with the next option. Wo kafi acha tha. And then one thing I would give, you know, the credit to Sangeeta is that she is being very thoughtful, especially related to all the switches, because we are like, we both are in IT and he's also, you know, working from, taking his classes from home. So hamare bahut sare gadgets hain. एंड प्रीवियस हाउस में हमारे को बहुत प्रॉब्लम हो रही थी, वी यूज टू यू नो बाय इतने सारे एक्सटेंशन बोर्ड, यहाँ पे जहाँ देखो वहाँ पर है एक्सटेंशन. मेरे को कुछ भी यूज करने की जरूरत नहीं है, मैं कहीं पर भी आई कैन यू नो सेट एनी वेयर एंड यू नो प्लग द चार्जिंग. सो दैट्स द वेरी थॉटफुल ऑफ हर. ये मैंने नहीं इसको सजेस्ट किया था, शी वाज यू नो एक्चुअली ये छोटी छोटी डिटेल्स हैं बिकॉज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि शायद ऐसे किसी के माइंड में ना, लेकिन दिस इज वेरी थॉटफुल ऑफ यू नो टू थिंक कि बिकॉज हम अब वर्क फ्रॉम होम कल्चर में है, इकोसिस्टम चेंज हो रहा है, फैमिली है, 3-4 लोग कंज्यूम कर रहे हैं. तो शी इज राइट, जो वो वैसे तो बहुत छोटी चीज़ है, लेकिन जो हमारी डे टू डे लाइफ में इट बिकम सो मच ईजियर फॉर अस, राइट? हमारे पहले हम जहाँ रहते थे वहाँ पे वी हैड एक्सटेंशन बोर्ड्स, और मेरे को नहीं लगता है एक्सटेंशन बोर्ड आपने आज से निकालने की जरूरत पड़ी इस घर में, बिकॉज देर ऑल इन साइड, राइट? बिकॉज देर लाइक पॉइंट्स एवरीवेयर इन द होम. And yes, absolutely, credit goes to Sangeeta.
I think she has been very thoughtful in terms of how our combination, the color combination for curtains, the sofa, the cushions, everything. I think the way it has transpired is very, very encouraging. But at least हमें अच्छा लगता है. अब हम इतना used to हो चुके हैं इस थीम perspective से, right? कि every time we actually go and we see that हमें सामान चाहिए तो थीम के हिसाब से चाहिए, नहीं तो नहीं चाहिए, right? Like we are out, right? So that has been a great, I think, credit to the designer. Yes. Wonderful. Thank you so much. अच्छा और बताओ कि अब जैसे आप living room, dining room की बात हो रही थी, so you wanted to have some kind of a partition somewhere. तो उस पे हम कुछ तो कर रहे थे, तो क्या रहा? It was very traditional, like जब से हमने देखा, it is very traditional, like wooden का एक block kind of a divider आता है, उस type का either we were going for that. और एक जो आजकल जो थीम चल रही है कि साइड में लाइक कंसोल यूनिट होता है एंड ये करके, वही हमारे माइंड में था कि अच्छा ऐसा कुछ होगा. बट देन डिज़ाइन अल्टीमेटली बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट निकल कर आया है. इट इज़ नॉट द यूजुअल डाइनिंग रूम या फिर हमारा कंसोल भी, इट इज़ वेरी डिफरेंट एंड इट इज़ यू नो कम्प्लीटली तो पार्टीशन का वे भी नहीं लगता एंड एट द सेम टाइम इट्स यू नो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंड कर देता है पूरा ये वाला एरिया को, लिविंग एरिया को. So yeah, I think the whole concept of having a console used as a partition and this is the dining room nikal ke aaya, I think I would give 100% credit to Shashank on that, because hamari discussions jab us cheez ko leki hui thi, he was so into the design. Kisne Shashank, you know, like he saying for his designers, I would say Shashank ne jis design pe haath rakh diya na, I'm guarantee that it will be like absolutely fantastic. He was absolutely clear ki Vivek, you know, let's make it different. And the moment he said let's make it different, I think me and Shashi were very clear that, you know, Shashank ne bola to we can trust him blindly. And jis tarah se console ko partition use kiya hai aur fir dining room jis tarah hamara nikal kar dining area, I think everyone who visits our home has great words to say that it is absolutely amazing. Again, corner and space utilization was apt, and I think we just love the, you know, the dining space, absolutely wonderful. And I think that's the beauty, right? If we start to think in that direction, like as a layman, it has been fantastic. I think the book he has written, I think everyone should go and watch and read that book. Amazing. So you'll get a great insights about how to design a home. Lovely. Thank you for selling my book. अगर आपने मेरी book नहीं खरीदी तो खरीद लेना. I will put that in the description box. मैं link डाल दूँगा. Cool है. So and what was your experience about the kitchen, Shashi? क्योंकि मुझे याद है kitchen तो बहुत अलग थी जो महागुर ने दी थी और जो अभी बनी वो थोड़ा सा अलग है. Kitchen जब मैंने actually ये घर लिया था and हम kitchen में गए थे, तो very small kind of a kitchen. बिल्कुल लगा बहुत छोटा है. And then compacted. हाँ. सो जब हम अंदर गए तो कुछ कुछ आइडियाज़ ऐसे दिए, फिर मैंने कहा अच्छा पता नहीं कैसा लगेगा कि बड़ा होगा नहीं होगा, एंड देन किचन का जो डोर है एंड देन यूटिलिटी एरिया का कैसे यूटिलाइजेशन करेंगे एंड ऑल. तो अभी जो किचन है ना, इट इज़ लाइक आई लव वर्किंग इन किचन नाउ. मैं फिर से वही बोलूँगी, इसमें मुझे ना हर चीज़ पता है, ये इसका स्पेस यहाँ है, इसका स्पेस यहाँ है, इसका ये जगह है, इसमें यहाँ पर ये होगा. सो लाइक इट इज़ वेरी वेरी वेल ऑर्गेनाइज, बिकॉज मेरा डे वन से यही चॉइस थी कि मेरे को ऑर्गेनाइज होम चाहिए. इट हैज़ टू बी यू नो फुल ऑफ स्टोरेज. अभी मेरी किचन में इतने स्टोरेज हैं कि आई एम लाइक वेरी हैप्पी. I know. ये ब्रीफिंग है, हमें हर बार जो है, आई रिमेम्बर द कन्वर्सेशन, हर ब्रीफिंग यहीं से स्टार्ट होती है. स्टोरेज ऑर्गेनाइज्ड. सो and I'm sure, I think the way the home has turned out, we have ample storage and organized, of course. Yes, I like hame wardrobe mein storage, your wardrobe mein organized jaise chahiye, corners mein jaise chahiye. So I think everything is just you know, coming out as we expected. Wonderful. So guys, ऐसे ही बहुत सारे और छोटे छोटे आई मीन इंस्टेंसेज हुए वाइल डूइंग द डिज़ाइन. आई एम वेरी श्योर कि जर्नी बहुत मज़ेदार थी डिज़ाइन की, और होती भी है, बिकॉज वो एक्चुअली आपका योर हार्ट योर माइंड इज़ कमिंग आउट ऑन पेपर एंड व्हेन यू सी देम एग्जीक्यूटेड तो समझ नहीं आता है, तो लगता है यार ये तो मैंने सोचा नहीं था, ये तो ऐसा बन नहीं रहा है, ऐसा कुछ हो नहीं रहा है. पर मुझे लगता है वो एंड तक वेट करना पड़ता है उस रियल टच के लिए. तो हाउ वॉज दैट, क्योंकि जब डिज़ाइन तो हो गया, एग्जीक्यूशन में कुछ हो रहा था, कुछ गड़बड़ भी हुई होंगी, कुछ सही हुआ होगा, तो जब घर बन रहा था, जब खत्म होने लगा था, तो आपके दिमाग में क्या चल रहा था? Actually, very very honest, because हमें जो हमारा घर इस ड्यूरेशन में हैंडओवर के प्रोसेस में था, when every the country was actually in the COVID wave 2 में, and I think kudos to the team at Woodafa, उन्होंने despite all the challenges, because we were on a like
वी वर एक्चुअली गेटिंग आउट ऑफ अ होम जो हमारा रेंटेड अपार्टमेंट था वी आर ऑलरेडी गिवन द नोटिस एंड वी आर रनिंग अगेंस्ट द टाइम टू फिनिश द थिंग एंड एक्चुअली गेट अस इन लाइक हैंड ओवर डन बट डिस्पाइट ऑल द चैलेंजेस आई थिंक इट वॉज वेरी वेल डन एंड यस देयर वर वर्क दैट वॉज बीइंग डन इवन आफ्टर द हैंड ओवर जो हमारे छोटे छोटे एलिमेंट्स रह जाते हैं जिनको फिक्स करने की जरूरत पड़ती है बट मेजर पोर्शन वॉज डन. Lovely, thank you. So I think post handover there were a couple of instances where, you know, especially the woodwork has not turned out really well, not that perfect. So there are instances where we have, you know, reached out you and for especially the woodwork, and you have never been, you know, that kind of a person ki acha ye to ho gaya ab iska extra charge lagega that ways. So you have been very supportive, helpful, and you have always, you know, whether aapke side se kitna bhi investment ja raha hai and all, wo aapne fix kara ke diya, and thanks to you. Bilkul sahi hai, mujhe pata hai choti moti cheeze kai bari kharab ho jati hain, कई बार इंटेंशनली कोई भी नहीं करता बट बिकॉज ऑफ डिफरेंट काइंड ऑफ लेयरिंग लेवल्स वगैरह वगैरह चेक खराब जाता है. आइडिया यही है कि आपको सपोर्ट मिलता रहे. मतलब इट्स नॉट अबाउट वी विल नेवर एवर से कि आज एक साल दो साल तीन साल बाद भी बुलाओगे ना तो वील ऑलवेज कम. वील नॉट से कि नहीं यार नहीं आएंगे, नहीं यार इसके 500 रुपये लगेंगे, नहीं इसके 1000 रुपये लगेंगे. बिकॉज अल्टीमेटली प्रॉब्लम शशि वो नहीं है कि काम खराब हुए, प्रॉब्लम ये है कि आदमी उसको सही ना करे या उसको सपोर्ट ना करे या उसको मतलब आगे बढ़ने की कोशिश ना करें. अच्छा नाउ व्हाट इज योर फेवरेट ऑब्जेक्ट और प्लेस इन द हाउस? पहले शशि से बात करते हैं. या डाइनिंग एरिया द गैलरी पार्ट वेयर ऑल द फोटोज ऑफ आर इवेंट्स देयर. इट्स वेरी वेरी यू नो वेरी सूदिंग एक्सपीरियंस, वेरी कूल एक्सपीरियंस. एंड गुड पार्ट इज कि इस डाइनिंग एरिया में इट्स नॉट लाइक द 6-seater काइंड ऑफ अ थिंग. 8, 9, 10 whatever people, you know, that come to our house, we all can, you know, have dinner together. So that's the wonderful thing which you have given to us. It's very unique also. I'm very sure that you haven't seen it. If you will see it in the video, then you will know that actually we have played dining and lounge with dining. So it will be easy. Arif, what is your favorite place or object in the house? My bedroom. His bunk bed. So every time his friends come or ये हमारे इसके cousins आते हैं या फिर his friends, so सबको bunk bed में ले जाता है and everyone is so fond of bunk bed. I think हमने अभी तक नहीं देखा कि कोई ऐसा बच्चा आया और उसको bunk bed ना पसंद आया. तो like you know everyone and I think they just want to stay there, play there. And his room is like full of toys. जब वो निकलता है उसके बाद फिर हमारी शाम आ जाती है कि we need to fix and you know. But then I think he just enjoys his bedroom space. So Vivek, आपके लिए मेरे तो काफी सारे हैं. लेकिन you know if I can pick up few, one is the bedroom का bay area जो है हमारा. I think the view in the morning is absolutely fantastic. जो हमारा स्टडी टेबल जो एक हमने इम्प्रोवाइज किया था. आई थिंक अगेन द क्रेडिट गोज टू यू नो द कॉन्वर्सेशन दैट वी हैव संगीता कि हम कैसे इम्प्रोवाइज करके एक स्पेस को हम स्टडी में कन्वर्ट कर सकें. आई थिंक दैट्स बीन अ ग्रेट स्पेस. एंड यस स्टडी टेबल जो आधा टाइम मैं ऑक्यूपाई करके रखता हूँ फॉर द वर्क. सो स्टडी टेबल इज ऑल्सो वेरी यूनिक. इट्स लाइक फर्स्ट टाइम आई हैव सीन अ बेड विद द स्टडी टेबल. One side it is study table, then there is another side which is, you know, stairs to go up to the top of the bed. So it's very unique concept. There are two beds, then there is a study table, all, you know, all together. So very unique thing. तो आई एम वेरी श्योर कि जो अरब का रूम है वो तो सुपरस्टार है ही, बट डेफिनेटली मास्टर बेडरूम को भी मैं क्रेडिट दूंगा. बिकॉज वेन एवर आई सी योर मास्टर बेडरूम इट गिव मी दैट प्लेजेंट एक्सपीरियंस. बिकॉज बड़ा है, स्टोरेज है, बे है, स्टडी है, बेड है, मिरर्स हैं, तो जो एक कंप्लीट रूम को जस्टिफाई करने के लिए चीज़ें चाहिए होती हैं वो हैं. और ज़्यादातर मास्टर बेडरूम में सब कुछ नहीं होता. मतलब ज़्यादातर लोग या तो अलमारियाँ बहुत बड़ी बना लेते हैं या फिर बेड बहुत बड़ा कर देते हैं. तो आपका रूम मुझे एक बहुत अच्छा परफेक्ट मिक्स लगता है. तो मुझे लगता है ये सारा क्रेडिट आपको और संगीता को जाता है बिकॉज आप लोगों ने मिलकर वो डिसाइड किया. तो आप बताओ शशि, आप समथिंग अनएक्सपेक्टेड यू गॉट? अनएक्सपेक्टेड में मुझे जो किचन का जो पेंट्री वाला एरिया है वो मुझे बहुत बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है. पेंट्री यूनिट निकल कर आई है ना, मैं मुझे नहीं लग रहा था कि ऐसी पेंट्री यूनिट निकलेगी. इट्स वेरी टॉल एंड उसमें इतना सारा, इतनी स्पेशियस है स्टोरेज के हिसाब से. इट्स परफेक्ट. तो मुझे एक वो चीज़ बहुत अच्छी लगी है. एंड सेकेंडली ये जो हमारा वर्किंग स्टेशन का निकल के आया था, तो आई वॉज एक्सपेक्टिंग सम यू नो छोटा सा, बिकॉज लास्ट मोमेंट पे इट वॉज एडिशन फ्रॉम आवर साइड. तो वो
बट वो जब निकल कर आया इट्स वेरी स्पेशियस, उसमें मैं दो लैपटॉप के साथ विद माय लैपटॉप बैग एंड ऑल वो काफ़ी कुछ काम कर लो, एक दो चीज़ें मुझे काफ़ी अनएक्सपेक्टेड लगती हैं। गुड है आपके लिए विवेक, समथिंग अनएक्सपेक्टेड यू गॉट? ये थोड़ा डिफिकल्ट है अनएक्सपेक्टेड, लेकिन आई थिंक आई वुड से द ओवरऑल लुक ऑफ द हाउस आफ्टर द यूज ऑफ द ब्लू एंड द ग्रे, आई थिंक वो मेरे को पहले समझ में नहीं आ रहा था जब हम डिज़ाइन में बात कर रहे थे, जब हमने उसकी फर्स्ट कट भी देखी वो 3D के अंदर, तो 3D में लगना और फिर जब उसके एग्जीक्यूशन होती है तो थोड़ा डिफरेंट हो जाता है, लेकिन आई थिंक द ओवरऑल फील इट गिव्स, जो प्रीमियम फील देता है, आई थिंक दैट हैज बीन अमेजिंग, आई जस्ट लव इट। सो फॉर मी एवरीथिंग इन द हाउस, मैं ये नहीं कहूँगा अनएक्सपेक्टेड है, लेकिन आई थिंक इट हैज बीन लाइक, जो मेरे को याद है जब हम फर्स्ट कर दे रहे थे डिज़ाइन के शशांक ने मेरे को बोला था कि व्हाट इज सीइंग योर होम विल बी बेटर देन दैट, ठीक है, एंड मैंने बोला देखते हैं एंड आई वुड से दैट अनएक्सपेक्टेड है, लेकिन आई थिंक दिस डेफिनेटली आई जस्ट लव दैट पार्ट राइट। सो आई मीन गाइज एंड वी आर कमिंग टूवर्ड्स एंड, और मुझे हमेशा ये थोड़ा सा नॉस्टैल्जिक लगता है, खत्म क्यों रहा है यार, ये तो जर्नी चलती रहनी चाहिए, और सामने से हमारा पंकज कैमरा वाला बंदा मेरे को गाली देता रहता है कि तो सर खत्म करो खत्म करो, बट आई मीन इट्स अ फैंटेबुलस जर्नी विद यू गाइज, आई मीन आई ऑलवेज से दिस इज़ वन ऑफ आवर बेस्ट होम्स, मतलब मैं बोलूँ तो मैं इसकी अगर रेटिंग खोलूँ तो टॉप 10 होम्स में आता है, और मुझे प्यार भी है क्योंकि आप लोगों से इतना प्यार है तो घर से तो ऑटोमेटिकली है ही है, तो अच्छा लगता है एंड यू ऑलवेज फील पॉजिटिव अबाउट इट, सो वाइल कमिंग टू योर स्पेस वेन एवर हैव कम सो आई ऑलवेज फील पॉजिटिव, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है घर की एनर्जी को ट्रांसफॉर्म करने के लिए, अगर पॉजिटिविटी नहीं रखी तो घर में कितना मर्जी पैसा खर्च कर लो वो बेकार है, मतलब इट विल नॉट जस्टिफाई योर मनी एंड यू बेसिकली। सो वन थिंग यू वॉन्ट टू टेल इट टू आवर सब्सक्राइबर्स, वन क्लोजिंग स्टेटमेंट फ्रॉम you guys, so if you are looking for any you know interior works to be done, I think we would definitely suggest Woodafa, because the way they have designed our house, I'm sure that you'll like it, and I definitely recommend Woodafa for the interior work. No, absolutely, I would say ki do compare, main Shangwari line bolunga, go out in market, compare and then you come and talk to Woodafa, I'm sure you'll feel the difference, okay, just don't go on you know what we say, you know, experience yourself, lekin you'll feel the difference on you know how they execute the work, and mere ko yaad hai jab hum conversation kar rahe the aur abhi jise hamare do teen log the jinke sath we were actually, and I'll tell you that when we were actually getting our house renovated, we had a couple of other friends jinke sath humne baat kari thi, right, who wanted to get their home renovated at the same time, or sorry interior design, एंड आज भी वो थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहे हैं बिकॉज कारपेंटर ने आज तक काम फिनिश नहीं करा है, सो देर इज अ डिफरेंस इन हाउ, सो लाइक वॉट शशांक सेज दैट दे गिव देयर हार्ट एंड सोल व्हेन दे एक्चुअली बिल्डिंग इट एंड दे लिव बाय इट, सो मैं हमेशा शशांक को कहता हूँ कि नाउ आफ्टर डिजाइनिंग दिस होम, अब ही माय नेक्स्ट चैलेंज इज दैट बिकॉज मेरे को अब इससे लाइक बड़ा घर बनवाना है तो बड़ा घर लेना पड़ेगा, राइट, आई हैव टू टेक अ विला टू एक्चुअली गेट इट डिजाइन, बिकॉज द काइंड ऑफ प्रोजेक्ट्स आर डूइंग इज एब्सोल्युटली फैंटास्टिक, सो आई कीप टेलिंग हिम दैट अब मेरे को ना विला लेना पड़ेगा बिकॉज Woodafa इज ग्रोइंग सो बिग दैट यू नो इनको पकड़ना मुश्किल होता है धीरे धीरे, नहीं आई विल डेफिनेटली रिकमेंड Woodafa 100 टाइम्स। थैंक यू आरव, आपके लिए, आपके आपका चैनल के सब्सक्राइबर्स के लिए, like Tarif, please, I would probably upload a video after like a few months or so. Home tour. After like my school will be over and summer break, so I will keep on uploading once every 2 weeks. And how was your experience with Woodafa? It was good, but most of the time I would be in phone because उसका चैनल है यूट्यूब पे, मैं लिंक भी डाल दूंगा इसी वीडियो के अंदर, तो अगर आप हमारा वीडियो देख रहे हैं तो बच्चे का वीडियो भी जरूर देखें, बहुत मेहनत करता है वो मुझे पता है गाली खाता है मम्मी पापा से पर बनाता है। थैंक यू सो मच, सी यू इन अनदर हाउस फ्रॉम Woodafa, एब्सोल्युटली फ्रॉम अनदर सोफा, थैंक यू, बाय बाय।